मुल्तान शहर को बचाने के लिए हेड मोहम्मद वाला के बाद शेरशाह बंद धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया गया। अहमदपुर से आज समनगुआना के मकाम पर हिफाजती बंद में शिगाम। मुल्तान शहर को बचाने के लिए हेड मोहम्मद वाला के बाद शेरशाह बंद धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया गया। अहमदपुर से आज समनगुआना के मकाम पर हिफाजती बंद में शिगाम। मुल्तान शहर को बचाने के लिए हेड मोहम्मद वाला के बाद शेरशाह बंद धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया गया। अहमदपुर से आज समनगुआना के मकाम पर हिफाजती बंद में शिगाम।